नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं हिमांशु और आप देख रहे हैं हलचल इंडिया। बेबाक खबर तेज असर। आइए नजर डालते हैं आज की खबरों पर। पवित्र श्रावण मास की कांवड़ यात्रा के दौरान मीरापुर के राष्ट्रीय राजमार्ग पर हो रहे जल भराव और गहरे गड्ढों के कारण शिव भक्तों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा था। गंदे पानी से होकर गुजरने को मजबूर कांवड़ियों की समस्या को देखते हुए एसडीएम रश्मि लांबा ने तत्काल संज्ञान लेकर युद्ध स्तर पर काम शुरू करा दिया। एसडीएम के निर्देश पर सबसे पहले इंजन के पाइप लगाकर सड़क पर भरा पानी निकाला गया, जिसके बाद जेसीबी मशीन की सहायता से गड्ढों को मिट्टी और गिट्टी से भरवाया गया। अब कांवड़िये बिना किसी परेशानी के यात्रा कर रहे हैं। पिछले 2-3 दिनों से हो रही बारिश के कारण मीरापुर क्षेत्र से गुजरने वाले राजमार्ग पर कई जगह पानी भरा हुआ था, साथ ही सड़क पर गहरे गड्ढे भी हो गए थे। हरिद्वार से गंगा जल लेकर लौट रहे शिव भक्तों को गंदे और कीचड़ वाले पानी से पैदल गुजरना पड़ रहा था। कई कांवड़ियों के पैरों में छाले पड़ गए थे और बुजुर्गों को चलने में दिक्कत हो रही थी। स्थानीय लोगों और पुलिस कर्मियों ने इस समस्या से प्रशासन को अवगत कराया था। मामले की जानकारी मिलते ही एसडीएम रश्मि लांबा ने शनिवार सुबह मौके पर पहुंचकर स्थिति का निरीक्षण किया और उन्होंने देखा कि कांवड़िये पानी से होकर गुजर रहे हैं और गड्ढों में फिसल रहे हैं। एसडीएम रश्मि लांबा ने मौके पर मौजूद अधिकारियों को तत्काल निर्देश दिए और कांवड़ यात्रा के दौरान किसी भी शिव भक्त को असुविधा नहीं होनी चाहिए। जिलाधिकारी महोदय जानसठ द्वारा पहले पानी निकलवाया गया, उसके बाद जो गड्ढे हो गए थे उन गड्ढों को भरवाया जा रहा है, जिससे कांवड़ियों को आने जाने में आवागमन में कोई परेशानी नहीं।